नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल हेल्थ एंड मेडिसिन हिंदी में। जब भी किसी व्यक्ति को उबासी आती है तब आसपास के लोग ऐसा अनुमान लगाना स्टार्ट कर देते हैं कि या तो उस व्यक्ति को बहुत ही जोरों से नींद आ रही है या फिर आसपास की जो एक्टिविटी चल रही है उस एक्टिविटी में उस बंदे को इंटरेस्ट नहीं है, तभी उसे उबासी आती होगी। देखिए, वैसे तो हमारा अनुमान सही है, लेकिन फिर भी यह जो उबासी आने की जो प्रॉब्लम है, समस्या है, प्रक्रिया है, वो क्यों हो रही है, यह जानना भी हमारे लिए जरूरी हो जाता है। इसलिए आज के वीडियो में हम उबासी क्यों आती है और उबासी के जरिए हमारी बॉडी हमें क्या संकेत देना चाहती है, यह चीज के बारे में बात करेंगे। जब हमारे शरीर के अंदर ऑक्सीजन लेवल कम हो जाता है, अब स्वाभाविक सी बात है कि जो हमारे सेल्स है, जो हमारी टिश्यूज है, जो हमारे ऑर्गन्स है, उसे अच्छी तरह से काम करने के लिए पर्याप्त मात्रा में हमारे शरीर में ऑक्सीजन होना चाहिए। लेकिन कभी कभी हो जाता है कि लैक ऑफ ऑक्सीजन की वजह से कुछ मेडिकल कंडीशंस हमारे सामने आ जाती है। अब जब भी हमारे शरीर में ऑक्सीजन का लेवल कम हो जाता है, तब उबासी के जरिए जो बाहर का जो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट है, वहां पर जो ऑक्सीजन है, वह एक्स्ट्रा ऑक्सीजन हमारे शरीर के अंदर आए, इसीलिए उबासी के जरिए यह सब प्रक्रिया होती है। और यह नेचुरल मैकेनिज्म है, उसमें कोई दो राह नहीं है। लेकिन यह उबासी आने के पीछे का सिर्फ एक सिंगल रीजन नहीं है, दूसरे भी बहुत सारे रीजंस है और दूसरी भी ऐसी मेडिकल कंडीशंस है जिसकी वजह से हमें उबासी आती है। अब यह मेडिकल कंडीशन कौन कौन सी है, यह जानना भी हमारे लिए इतना ही जरूरी है जितना हम रीजंस को आइडेंटिफाई करते हैं कि हमें क्यों उबासी आती है। अब उसमें मेनली तीन मेडिकल कंडीशंस के बारे में हम बात करेंगे, और एक जो फैक्टर है वह एनवायरमेंटल फैक्टर है, जिसे हम एक्सटर्नल फैक्टर कहते हैं, उसके बारे में भी बात करेंगे। अब बात करते हैं कि ऐसी कौन कौन सी तीन मेडिकल कंडीशन है जिसकी वजह से उबासी आने की समस्या होती है। सबसे पहली और मोस्ट कॉमन मेडिकल कंडीशन है स्लीप डिस्टर्बेंस, यानी कि नींद में रुकावट होना, नींद पूरी ना हो। सिंपली देखिए, सभी लोगों की जो स्लीप पैटर्न होती है, सोने का जो तरीका होता है, वो अलग अलग होता है। आपका तरीका अलग है, मेरा तरीका अलग है। जब भी हमारी स्लीप पैटर्न में चेंजेस होता है, मतलब कि हमारे सोने के तरीके में चेंजेस आता है, और फॉर एग्जांपल अगर बात करें तो हमारे सोने की जगह में चेंजेस आता है, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में चेंजेस आता है, टेम्परेचर में चेंजेस आता है, या फिर ऐसी कोई भी चीज जिसकी वजह से हम उसे मतलब कि नींद न आने की समस्या कह सकते हैं। हमें वह चीज पसंद नहीं है, ऐसा कुछ हमारे साथ होता है, तब हमारी स्लीप डिस्टर्ब होती है और हम अच्छी तरह से सो नहीं पाते हैं। अब जबकि हमारी नींद पूरी नहीं हुई है, तो जब भी हम सुबह उठेंगे तो हमारा एनर्जी लेवल कम होगा, हम थकान महसूस करेंगे, पूरे दिन बेचैनी जैसा महसूस करेंगे। इसलिए यह बेचैनी महसूस होती है या थकान महसूस होती है, हमें लैक ऑफ अटेंशन, लैक ऑफ कंसंट्रेशन नहीं होता है, इसलिए हमें उबासी आती है। और साथ ही साथ अगर यह रूटीन चलता रहा, मतलब कि स्लीप डिस्टर्बेंस 1 दिन, 2 दिन, 5 दिन, 1 हफ्ता, 1 महीना यह चलता रहा, तो यह कंडीशन आगे चलकर इंसोम्निया और स्लीप एपनिया। इंसोम्निया का सिंपल मतलब है कि नींद न आने की समस्या, बिल्कुल नहीं आती है नींद। और स्लीप एपनिया का मतलब है कि रात के वक्त जब हम सोते हैं तब अचानक से ऑक्सीजन की कमी की वजह से, लैक ऑफ ऑक्सीजन की वजह से हमारी नींद खुल जाती है, हम उठ जाते हैं और फिर हमें नींद नहीं आती है। तो यह भी स्लीप डिस्टर्बेंस ही हुआ। मतलब कि जब हमारी नींद पूरी नहीं होती है, तो जब पूरा दिन हमारा एकदम से खराब जाता है, तब हमें इंटरेस्ट नहीं रहता है पूरे दिन में, तब भी उबासी आती है। मतलब कि अगर आपको बार बार उबासी आती है तो स्लीप डिस्टर्बेंस भी मेन रीजन हो सकता है। दूसरी चीज, दूसरी मेडिकल कंडीशन, एंजाइटी एंड स्ट्रेस। एंजाइटी का सिंपल मतलब है कि कोई एक ही चीज के बारे में बार बार सोचना और छोटी छोटी चीजों में चिंतित हो जाना, मतलब कि हमारा जो थिंकिंग है वो ओवर थिंकिंग हो जाता है, तब एंजाइटी की समस्या हमें सताती है। अब एंजाइटी में होता यह है कि कभी कभी हमें पैनिक अटैक्स आते हैं। पैनिक अटैक्स में होता यह है कि हमें पसीना बहुत ज्यादा आता है, हमें सांस लेने में दिक्कत हो जाती है, हमारी धड़कनें तेज दौड़ने लगती है, ऐसे सिम्टम्स, ऐसे लक्षण हमें दिखाई देते हैं। अब ऐसी समस्या अगर हो जाती है तब हमें नींद नहीं आती।
और एंजाइटी के साथ साथ अगर हम स्ट्रेस लेते हैं, कोई छोटी छोटी बातों पर भी हम स्ट्रेस लेते हैं, तो उसका सीधा ताल्लुक हमारी स्लीप के साथ है, क्वालिटी ऑफ स्लीप के साथ है। तब हमारी नींद पूरी नहीं होती है और जैसे मैंने पहले बताया कि वो साइकिल घूमता ही रहता है। नींद पूरी नहीं हुई, दिन खराब जाता है, लैक ऑफ कंसंट्रेशन, लैक ऑफ अटेंशन, इंटरेस्ट नहीं है और उबासी आना स्टार्ट हो जाता है। तो यह भी एक संकेत है कि आप अगर एंजाइटी के शिकार है, आप अगर उस डिप्रेशन में भी ऐसा ही होता है। डिप्रेशन अगर आपको है तब भी उसका सीधा ताल्लुक आपकी नींद के साथ, आपकी स्लीप के साथ होता है। तो यह सभी चीज में, एंजाइटी में, डिप्रेशन में, स्ट्रेस में हमें हमारी नींद पूरी नहीं होती है तो बार बार उबासी आने की समस्या होती है। तीसरी मेडिकल कंडीशन, हार्ट प्रॉब्लम। हमारे शरीर में वेगस नर्व होती है, जब वो स्टिमुलेट हो जाती है और उसका सीधा ताल्लुक हमारे हार्ट के साथ होता है, मतलब हमारे हृदय के साथ होता है। जब वेगस नर्व स्टिमुलेट हो जाती है तब हमारे जो दिल की धड़कन है वो एकदम से कम हो जाती है और साथ ही साथ जो रेस्पिरेटरी रेट है जिसे हम आरआर कहते हैं, मतलब कि 1 मिनट में हम कितनी बार सांस लेते हैं छोड़ते हैं, यह जो प्रक्रिया है वो 1 मिनट में कितनी बार करते हैं, यह जो रेशियो है वो भी कम हो जाता है। यानी कि हमारा आरआर भी कम हो जाता है, हमारे पल्स रेट भी कम हो जाते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में हमें उबासी आने की समस्या बहुत ही ज्यादा हो जाती है। तो यह जो 3 कंडीशन है, स्लीप डिस्टर्बेंस, एंजाइटी एंड स्ट्रेस और हार्ट प्रॉब्लम, तो यह 3 कंडीशंस की वजह से भी हमें उबासी ज्यादा आती है और बार बार आती है। देखिए, उबासी आने की जो प्रक्रिया है वैसे तो नेचुरल है, उसमें कोई सीरियस बात नहीं है, लेकिन हमें उस पर अटेंशन तब देना है जब हम 1 मिनट में 1 से ज्यादा बार उबासी लेते हैं और यह रूटीन हो जाता है। मतलब कि पूरे दिन हम उबासी लेते रहते हैं और 1 मिनट में 1 बार से ज्यादा बार अगर हम उबासी लेते हैं तो यह चीज हमें सोचनी है और उस पर हमें गौर करना है और नजदीकी जो आपके डॉक्टर है, आपके फैमिली डॉक्टर है, उसका संपर्क करके भी यह प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लाना है। अब जो एक्सटर्नल फैक्टर की बात करते हैं कि जिसमें कोई मेडिकल कंडीशन तो नहीं है, लेकिन जब भी आप कोई ऐसी जगह पर जाते हो जहां पर एकदम से ठंड है, मतलब कि जो तापमान है वो ठंडा है, और साथ ही साथ आप ऊंचाई वाले इलाकों में जाते हो या फिर आप ट्रेकिंग करते हो, तो ऐसी जगह पर ऑक्सीजन का जो लेवल होता है वो कम होता है, जिसकी वजह से हमें ब्रीदिंग प्रॉब्लम होती है। अब नाक के जरिए हम जो सांस लेते हैं, जो छोड़ते हैं, उसमें अगर प्रॉब्लम आती है तो हमारे शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है। तो उबासी के जरिए हमारी बॉडी ज्यादा ऑक्सीजन एक्सटर्नल एनवायरमेंट्स में से लेने की ट्राई करती है, जिसकी वजह से भी उबासी आती है। तो जब भी हम ऊंचाई वाले इलाकों में जाते हैं और वहां पर ट्रेकिंग करते हैं या फिर जहां पर बहुत ही ज्यादा ठंड है, तो टेम्परेचर को रेगुलेट करने के लिए और ऑक्सीजन का लेवल जो है वो पर्याप्त रखने के लिए भी हमें उबासी आती है। तो यह 3 मेडिकल कंडीशंस और एक एक्सटर्नल जो एनवायरमेंटल फैक्टर है वो, यह 4 चीजों की वजह से हमें उबासी आती है और यह समस्या रहती है। तो वैसे तो सीरियस कंडीशन नहीं है, लेकिन फिर भी अगर बार बार ऐसी प्रॉब्लम होती है तो आपको डॉक्टर से बात करनी है और इस जो प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन आपको लेना है। तो फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। आज का वीडियो ध्यान से देखने और सुनने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।